गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी को स्वागत करते हैं और एक न्यू ब्लॉग में। आज का ब्लॉग सेशन ऐसा है कि 3 महीना पहले हर्षिता के जो दादू हैं वो एक गाड़ी बुक किए थे, अर्टिगा बुक किए थे जो मारुति सुजुकी का है। तो इसलिए हम लोग शोरूम के लिए निकलेंगे थोड़ा देर बाद। हम भी सुबह सुबह यहाँ पहुँच गए हैं क्योंकि आज हर्षिता के मामा मासी और उनका दादी सब कोई जाने वाले हैं। तो फिर मिलते हैं वहाँ पे शोरूम में। अभी हम लोग निकलते हैं यहाँ से। ठीक है दोस्तों।
নারিয়েল ফাটাই দিল জলটা দিব না হালকা থোড়া থোড়া বাস বাস নিয়মটা